अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक फिट फाट मज़े में होंगे। तो ये आज लाहौर का सुहाना मौसम और धुंध काफ़ी पड़ी हुई है और आज बारिश हुई है, तो जिसकी वजह से सर्दी काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है यहाँ पर। तकरीबन दिसंबर का महीना ऐसे ही जा रहा था, उस टाइप की सर्दी नहीं हो रही थी, लेकिन आज जो बारिश हुई है ना, तो उसने सर्दी में इजाफा कर दिया है। ये देख सकते हैं कि ये इधर लड्डू पीठी वाले तो आज लाहौर का मौसम काफ़ी खुशगवार है। काफ़ी धूल मट्टी हर तरफ पड़ी हुई थी, क्योंकि बहुत दिनों से बारिश नहीं हुई थी और आलूदगी बहुत ज़्यादा थी। खांसी ज़ुकाम ये चीज़ें बहुत ज़्यादा लगी हुई थी। तो अब अल्लाह करे कि बारिश की वजह से थोड़ा सा मौसम क्लियर हो जाए और ये सारा कुछ साफ़ हो जाए। तो चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को करें लाइक और आगे ज़्यादा से ज़्यादा करें शेयर।